हेलो दोस्तों, आज हम लैपटॉप की रैम कैसे अपग्रेड करनी है वो देखेंगे। उसके लिए आपको कुछ बातें ध्यान रखनी होगी। एक, लैपटॉप को एक्स्ट्रा ऐड करने वाली रैम यूटिलाइज होगी या नहीं। दूसरी, क्या आपके लैपटॉप में रैम ऐड करने के लिए जगह है या दोनों स्लॉट में ऑलरेडी रैम है। तीसरी, अगर दोनों स्लॉट में रैम है तो आपको उसमें से एक रैम निकालनी होगी और दूसरी बड़ी साइज़ वाली रैम खरीदनी होगी। आप दोनों रैम निकाल के बड़ी साइज़ वाली रैम उसमें बिठा सकते हो। चौथा, आपको कौन से टाइप की रैम खरीदनी है वो देखना होगा, यानी कि DDR, DDR2, DDR3, DDR4 एक्सेट्रा। चलो तो अब स्टार्ट करते हैं। लैपटॉप को रैम जहाँ बिठाई जाती है वो पैनल खोल लेंगे। यहाँ पर रैम का स्लॉट है जो कि एक खाली है। अब हम नई रैम लेके इस स्लॉट में बिठा देंगे। वो पैनल फिर से लगा लेंगे। अब लैपटॉप स्टार्ट करेंगे और देखेंगे कि रैम सपोर्ट कर रही है नहीं। आप देख सकते हो हमारा लैपटॉप स्टार्ट हो चुका है। इसका मतलब रैम सपोर्ट कर रही है। आप माय कंप्यूटर में राइट क्लिक करके प्रॉपर्टी में जाके देख सकते हो कि इंस्टॉल रैम ऐड हो गई है या नहीं है। इंस्टॉल रैम के आगे रैम बड़ी दिखेगी। हमने नई रैम सक्सेसफुली ऐड कर दी है। धन्यवाद।